चैनल अटारी ब्रदर। जिन दोस्तों ने, जिन भाइयों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले और घंटी के बटन को भी प्रेस कर ले, जिससे नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सर्दी खांसी का नुस्खा। अब सर्दी का मौसम चल रहा है। जिनकी इम्यूनिटी शक्ति कमज़ोर है, वायरल के चपेट में जल्दी आ जाते हैं, उनको सर्दी भी जल्दी ही लगती है। तो दोस्तों, ऐसे मरीजों के लिए जो जल्दी ठंड की वजह से नज़ला, जुकाम, खांसी हो जाती है, उनके लिए एक सर्दी खांसी का हम तिर्याक लेकर आए हैं। खांसी का तिर्याक कहते हैं इसको। ये हैं खांसी का एक मुजर्रब नुस्खा जो हकीमों के सीने का राज है। इसकी में हम आपको बताएंगे, एक कुछ अज्जा बताएंगे, में आप लेंगे तो आपको जल्दी सर्दी नहीं सताएगी और खांसी भी बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से जल्द ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही बेहतरीन और मुजर्रब नुस्खा। लिखिए और बनाइए। जिनको भी सर्दी खांसी है, छींकते खांसते परेशान हो जाता है, कहीं बैठते हैं किसी से बात करने के काबिल भी नहीं होता, बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे पेशेंटों के लिए हम जो ये नुस्खा लेकर आए हैं उसे बनाएं और फ़ायदा उठाएं। इसमें आपको लेना है, ध्यान रखना है, आपको जो भी हम अज्जा बताएंगे वो आपको पंसारी से साफ़ सुथरे और अच्छी क्वालिटी के लेकर आने हैं। इसमें आपको लेना है जंजबील, फिलफिल सिया, करणफल और हल्दी। इन सभी को आप 10-10 ग्राम ले और कूट पीस कर बिल्कुल सफूफ बना ले, बिल्कुल बारीक पाउडर बना ले। और जिनको भी घर में सर्दी लगी है, नज़ला, जुकाम, खांसी हुई है, उनको 125 mg का एक कैप्सूल भरे या 125 mg की एक पुड़िया बांधे, सुबह शाम गर्म चाय से दें। ये हैं खांसी का तिर्याक। आप इसे बनाएं और फ़ायदा उठाएं। छोटा सा नुस्खा है लेकिन इसके रिजल्ट लाजवाब है। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। बनाइए और फ़ायदा उठाइए। तो इसी के साथ हम चलते हैं। तो दोस्तों, हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने ग्रुप में भी शेयर करें, अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करवाएं। इसमें हमने एक से एक मुजर्रब नुस्खे पेश किए हैं, हर मर्ज के नुस्खे पेश किए हैं। अगर किसी को कोई नुस्खा चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। अगर किसी को कोई परेशानी है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर वीडियो के अंदर दिया गया है। तो दोस्तों, चलते हैं, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आदाब, सलाम, नमस्कार।